हेलो गाइस, आज हम जाथन प्रोग्राम में। आज हम डीजे बॉक्स लाइव साउंड में लगे हैं, तो आज हम अपन पूरा लाइव सेटअप लेके जाबो। आज पास में एक गाँव है, वहाँ अमित कमल भोसले जी के प्रोग्राम लगे हुए हैं, तो वहाँ हम जाबो साउंड लेके। सब सामान अभी लोडिंग होते हैं, अपन बने रहो वीडियो के साथ, आगे चलते हैं। चला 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 हमारे गाड़ी लोडिंग होते हैं। आज प्रोग्राम में जाथन था, तो फैमिली कुछ बोलना चाहते हैं? करिए करिए दिखा आज भाजपा का दिवस है, 2 नंबर आज प्रोग्राम है, कल प्रोग्राम है, हमारे का आप समझा देते हैं, मैं नहीं कर रहा हूं। थोड़ा नहीं दिखाती चिंता मत, चल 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 मार दे लोग का। आमा ये बुल्लू बेस्ट है। akan sama Angga sih. Bro. Kesibukannya aku dengan cerita bro. Malu kemana bro? Bekas lain. Apa kan kan? Langsung. Kakak sapinya. Mana? Mana? Ini Oke.
दो अक्टूबर आती हुई इस रविवार आज का प्रोग्राम है नाइट में दूसरे की साथ में लालपुर हमारे पापा में आज प्रोग्राम नाइट में है। और क्या बोल रहे जय छत्तीसगढ़। आप सबने क्या मसाले खाना चाहिए खाता है नाराज के मसाले वाले पर कलाकार वाले बोलिए और आज फर्स्ट का वीडियो वाला साउंड जिगर जल्दी से निकलता हुआ लालपुर में आपका बीट मचाएंगे वीडियो का।